तो गाइस, मैं आपको एक जोड़ा दिखाने वाला हूँ। कबूतर का पूरा जोड़ा है। अगर मैं इसे कभी बेचना चाहूँ तो ये जोड़ा कितने तक का जा सकता है? फटाफट कमेंट में बताओ। ये वो जोड़ा है। सेम सेम जोड़ा है पूरा। जर्चे है लाल आँख में। ये जोड़ा है पूरा।